नमस्ते। आइए जानते हैं गले के रोग के निवारण के लिए टॉन्सिल हो जाते हैं, गला बैठ जाता है, गले में बहुत दर्द रहता है, एक प्राणायाम और एक आसन। प्राणायाम का नाम है उज्जयी प्राणायाम। कैसे करेंगे तरीका जान लें। खाली पेट करेंगे, सुबह सुबह करेंगे या भोजन के 5 घंटे 4 घंटे बाद करेंगे। गल ग्रंथि को खींचते हुए देखिए एक बार। थोड़ा खींचे। 30 से 40 सेकंड जलंधर बंद में रुकें, दायां नाक रोकें, बाएं से छोड़ दें। पैर खोलें, हाथों को अच्छे से पंजा बनाएं और ऊपर चले जाएं श्वास भरते हुए।